का मूल द्वैत है, उसकी औषधि कोई नहीं। यह सब दृश्य झूठ है, मैं एक अद्वैत शुद्ध चैतन्य रस हूं। उस रस को पहचानो, वही रस सब में बह रहा, कहीं वृक्षों में हरा होकर, कहीं पक्षियों में गुनगुनाहट होकर। वही रस मुझसे बोल रहा, वही रस तुम में सुनने चला आया है। हम उस एक ही महत रस की तरंगे। फिर कहां जाना, फिर क्या होना, फिर न कोई भविष्य है, न कोई लक्ष्य, न जीवन में फिर कोई प्रयोजन। फिर जीवन तो एक महोत्सव है, ये प्रतिपल चल रहा नृत्य, इसमें सम्मिलित हो जाओ, इससे झगड़ो मत, इसमें व्यर्थ तनाव मत खड़े करो, छोड़ दो अपने को इस बहाव में। ये गंगा जा रही सागर। मैंने सुना एक सम्राट आता था, उसने राह में एक भिखारी को देखा चलते, गठरी रखे सिर पर, दया आ गई, कह दिया भिखारी को कि तू भी आके बैठ जा रथ में, कहां जाना है उतार देंगे। भिखारी पहले तो बहुत सकुचाया, सम्राट का रथ स्वर्ण रथ, लेकिन इंकार करने भी कठिन था, सम्राटों की बात इंकार नहीं की जाती। चढ़ गया रथ पर, सिकुड़ के बैठ गया, लेकिन पोटली सिर पर रखे था सो रखे ही रहा। सम्राट ने कहा, अरे पागल, पोटली तो नीचे रख दे। उसने कहा कि नहीं मालक, मुझको बिठाया यही क्या कम, अब और पोटली का बोझ भी आपके रथ पे रखूं? नहीं नहीं, अब तुम जब खुद ही चढ़ बैठे हो रथ पे, तो पोटली तुम सिर पे रखो कि नीचे रखो, क्या फर्क पड़ता है? वजन तो रथ पर ही है। ये जो विराट का रथ चल रहा है, इसमें तुम नाहक ही पोटली सिर पर रखे बैठे हो। तुम कहते हो कि नहीं महाराज, आपने बिठा लिया इतना ही बहुत, पोटली भी आप पर रखे। नहीं नहीं, लेकिन तुम हर क्षण परमात्मा में ही हो, सारा बोझ उसका है, तुम नाहक बीच में ये पोटली बांधे बैठे हो। ये पोटली है अहंकार की, ये पोटली है भ्रांति की, ये पोटली है द्वैत की, द्वंद्व की, ये पोटली है संघर्ष की। इसे रखो, करो समर्पण और बह चलो। बहाव धर्म है, समर्पण धर्म की संक्रांति है। मैं शुद्ध बोध हूं, मुझसे अज्ञान के कारण उपाधि की कल्पना की गई है।